हेलो दोस्तों, आपको स्वागत है हमारे चैनल टेक स्मार्ट इन्फॉर्मेशन में। और आज की वीडियो हम आपको बताएंगे कि अचानक से चला लाते आपके मोबाइल में साउंड आना बंद हो जाता है क्योंकि कोई एप्लीकेशन है आप लोड कर इंस्टॉल कर लेते हैं जिसकी वजह से आपको साउंड हो सकता ना आए, या फिर कोई ऐसी सेटिंग कर लेते हैं जिसकी वजह से आपके मोबाइल में साउंड आना बंद हो जाता है। तो आप ऐसी कौन सेटिंग कर सकते हैं इससे मोबाइल में आपके साउंड जैसे था वैसी पहले तरीके आने लगे। तो चलिए दोस्तों, चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं एंड बेल आइकन दबा लेते हैं। चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो स्टार्ट करते हैं। हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल टेक स्मार्ट इन्फॉर्मेशन में। और आज की वीडियो हम आपको बताएंगे क्या होता है कि आपके मोबाइल में अचानक से बजते बजते साउंड में आवाज़ आना बंद हो जाती है। आप कॉल करते हैं, कॉल की आवाज़ भी नहीं आती है। हो सकता है आपने कोई ऐसा ऐप इंस्टॉल कर लिया जिसकी वजह से आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही, या फिर कोई आपने सेटिंग इसी कर ली होगी जिसकी वजह से आपके मोबाइल में साउंड में आवाज़ आना बंद हो गई। आप कॉल करते हैं, आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आती। तो आप इस चीज़ को कैसे ठीक कर सकते हैं। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन दबा लें और वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आप समझ पाएंगे कि ऐसी कौन सेटिंग करना होगा जिससे आपके मोबाइल की आवाज़ आ सकती है। चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कि आपके मोबाइल में हो सकता हो कि आपके मोबाइल में इस तरीके से आपके मोबाइल में वॉल्यूम जो है बिल्कुल लो हो गया, जिसके वजह से आपके मोबाइल में कॉल कोई करता है या फिर आपके कोई आप सॉन्ग बजाते हैं तो आवाज़ नहीं आती। तो इस चीज़ का देखेंगे आपके मोबाइल में ये चीज़ पूरी है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ आप अलग अलग चीज़ की आपको दिख रहा है। SMS का अगर लो है, SMS नहीं आएगा। हो सकता हो आपके मोबाइल में इसी कोई चीज़ सिस्टम जिसकी वजह से सब नीचे हो, लो हो गया हो, जिसके वजह से आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही है। तो अगर आपके मोबाइल में ये सब चीज़ें ऑलरेडी पहले से ऑन है या फिर फुल है तो मैं सेटिंग पाते हैं। जैसे आप मोबाइल में देख सकते हैं यहाँ पर हो सकता है आपके मोबाइल में साइलेंट पे लगाओ, इसकी वजह से भी आपकी आवाज़ या कॉल नहीं आ सकती। आपके मोबाइल में ये भी फुल है तो भी आवाज़ नहीं आती है। तो आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर से डोंट डिस्टर्ब। अगर आपको ये चीज़ आपने लगा दी है या आपके मोबाइल में धोखे से लग गई है तो इससे भी आपके मोबाइल में कॉल या साउंड वगैरह नहीं बजेगा। इस चीज़ को आप देख लें। अगर आपके मोबाइल में ये चीज़ ऑन हो गई तो इसको ऑफ कर लें। यहाँ पर आप नहीं मिलता आपको सेटिंग में इस तरीके से यहाँ दिखता है नीचे करके, तो आप सेटिंग में जाके यहाँ भी आप सर्च कर सकते हैं डोंट डिस्टर्ब इसे लिख के आ गया। इसको क्लिक करेंगे, यहाँ से भी आपको मिल जाएगा और इस चीज़ को आप ऑफ कर सकते हैं। अपने सेटिंग पर आते हैं, जैसे हम देख सकते हैं सब कुछ करने के बाद आप यहाँ नीचे आएंगे। यहाँ नीचे आप दिख रहा हो साउंड एंड वाइब्रेशन, उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं हो सकता है आपके मूड पे लग गया हो जिसकी वजह से आपके मोबाइल में ये साउंड वगैरह नहीं आती। इसी से क्या लगना हो सकता है, सब चीज़ आपकी मूड हो जाती है। हो सकता है ये भी आपके मोबाइल लग गया जिसकी वजह से आपके मोबाइल में कॉल की आवाज़ या साउंड की आवाज़ नहीं आती। तो इसको आपको साउंड पे लगा देना है। एंड अगर आपके फिर मोबाइल में नहीं आती, आप एक मोबाइल ऑफ करके ऑन कर लें तब भी नहीं आती, तो आपको नेक्स्ट सेटिंग पाते हैं। जो सबसे जरूरी, मैं भी कभी कभी मेरे मोबाइल में भी साउंड की आवाज़ चली जाती है अचानक से, तो मैं भी ये चीज़ करता हूँ, मेरे मोबाइल की साउंड की आवाज़ आ जाती है। तो आप भी एक बार ट्राई करके देखिए। तो इसलिए सेटिंग में आप जाएंगे, यहाँ पर आप पर सर्च कर लेंगे रीसेट सेटिंग। जैसे देखते हैं खोल लिया, यहाँ पर ऑल रीसेट सेटिंग दिख रहा है आपको, रीसेट नेटवर्क सेटिंग और रीसेट एम वाईफाई। तो हमें क्या करना है, अगर फैक्ट्री डाटा रीसेट इसको नहीं करना है। इससे करने से आपको क्या होगा, आपको जो मोबाइल का डाटा सारा वो चला जाएगा। तो हमें इसको बिल्कुल नहीं करना है। हमें यहाँ आना है ऑल सेटिंग पे, रीसेट लिखा है उस पर क्लिक करना है। जैसे देखते हैं यहाँ रीसेट सेटिंग लिखा है, इस पर आप क्लिक करेंगे। आप यहाँ पर आप एक कोड डालना होगा, जैसे अपने मोबाइल का आपका होगा तो हम डाल देते हैं। कोड डालने के बाद कंटिन्यू कर देंगे। आप कंटिन्यू करने के बाद आप यहाँ पर रीसेट कर देंगे। जब आप यहाँ रीसेट पे क्लिक करेंगे तो आपका मोबाइल ऑफ होके ऑन हो जाएगा। कुछ देर बाद जब आप सॉन्ग प्ले करेंगे तो आपके मोबाइल में साउंड की आवाज़ आने लगेगी। तो एक बार ये ट्रिक जरूर ट्राई करें और वीडियो अच्छी लगी शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड कमेंट करें।